दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द डीएमओ विलेज पर। आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपने रेलवे का फार्म भर दिया है ग्रुप डी का 62,907 पे जो फार्म अभी भरे गए थे उसकी एग्ज़ाम डेट दोस्तों आ चुकी है। ये खबर बिल्कुल फेक नहीं है, बिल्कुल सच है, क्योंकि मैंने अपने यहाँ मेरे शहर जो है बरेली के अमर उजाला पेपर में ये मैं खबर पढ़ चुका हूँ। तो दोस्तों इसका जो एग्ज़ाम होगा वो होगा मई में शुरू हो जाएगा। फ़िलहाल पेपर के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ कि मई में एग्ज़ाम स्टार्टिंग हो जाएगा और मई जून तक ये एग्ज़ाम चलेगा, यानी कि 2 महीने तक ये एग्ज़ाम चलने की उम्मीद है। तो दोस्तों इसमें जो प्रश्नों की संख्या होगी वो 75 क्वेश्चन होंगे, यानी 75 प्रश्न होंगे टोटल। और इसका जो समय होगा दोस्तों वो होगा 1 घंटा। और इसके लिए जर्नल के लिए 40% अगर नंबर आ जाते हैं तो वो पास माना जाएगा, और ओबीसी के अगर 30% नंबर आ जाते हैं तो वो मतलब अगले एग्ज़ाम के लिए पास माना जाएगा। यानी कि अगला एग्ज़ाम जो फिजिकल होगा अगर जनरल के कोई लड़का जनरल में आता है तो अगर उसके 40% नंबर आ जाते हैं तो वो फिजिकल के लिए उसके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। ओबीसी के लिए पास जो है पासिंग जो है वो 30% पास, अगर 30% नंबर आ जाते हैं तो वो ओबीसी का है। कैटेगरी ओबीसी के लड़कों के लिए 30% अगर नंबर आ जाता है तो वो पास माना जाएगा, लेकिन अगले फिजिकल के लिए उसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। एसटी के लिए 25% पास माना जाएगा, एससी के लिए 30% पास माना जाएगा। दोस्तों एग्ज़ाम के यानी कि आपका एग्ज़ाम जिस डेट में होगा उस डेट से 1 हफ्ते पहले आपका प्रवेश पत्र आपको मिल जाएगा। वो भी आप कंप्यूटर पे मतलब किसी भी कैफ़े पे जाके अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आप तैयारी करते रहें, मई में इसकी एग्ज़ाम होने की उम्मीद है। और जो कुल क्वेश्चन होंगे 1 घंटे का समय दिया जाएगा और 75 क्वेश्चन होंगे। और ओबीसी के लिए 30%, एससी के लिए 30%, एसटी के लिए 25%, जर्नल के लिए 40% नंबर लाना ज़रूरी है। अगर ये आपके इस हिसाब से नंबर आ जाते हैं तो आप फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड आपको जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद आपका फिजिकल होगा, फिजिकल आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो मेडिकल होगा, और मेडिकल के बाद फिर आपको डायरेक्ट ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा। तो दोस्तों ये एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है और मैं कुछ रेलवे से संबंधित अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करता रहता हूं। अगर ये वीडियो आपने आज पहली बार देखा है, आप हमारे चैनल पे आज पहली बार आए हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मिलती रहेगी ये बेहतरीन से बेहतरीन जानकारी। बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आप देख सकें वीडियो हमारी सबसे पहले। अगर दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ताकि आपके दोस्तों तक ये जानकारी मिल जाए। दोस्तों ये जो मैंने खबर दी है, जो वीडियो मैंने बनाया है, बिल्कुल सच है, क्योंकि ये मेरे शहर जिला बरेली के अमर उजाला पेपर में मैंने ये पढ़ा था। बिल्कुल ये फेक नहीं है। बाकी आपकी मर्ज़ी, अगर आपको लगता है ये फेक है तो आप हाँ मतलब सब्सक्राइब मत कीजिए, लाइक मत कीजिए, डिसलाइक कर दीजिए। फिलहाल तो ये बिल्कुल सच खबर है, बाकी अगले क्या होगा वो तो सरकार ही जाने। दोस्तों आपने हमें कीमती वक्त दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।